इसमें मिनटों का काम है और आराम बहुत ज़्यादा है। मौसम चेंज होता है तो खांसी शुरू हो जाती है। मुझे काफ़ी 3-4 दिन पहले काफ़ी खांसी थी और उसकी वजह से रात को नींद खुल रही थी और फिर जैसे ही मैं लेटती थी दोबारा फिर खांसी शुरू हो जाती थी। तो मैंने कुछ दिन पहले ये एक देखा था कहीं से एक नुस्खा। तो जब मैंने देखा था तो मैंने कईयों को कहा कि इस तरीके से खांसी है, इस तरीके से करें, तो रिजल्ट अच्छे आए थे। तो फिर मैंने नेक्स्ट डे क्या किया, रात को सोने से पहले वो नुस्खा आजमाया। वो नुस्खा बहुत ही आसान है। आप एक लोहे का तवा लेना है, अपने तवा लोहे का यूज करना है, नॉन स्टिक की नहीं। लोहे का तवा लेकर उसको अच्छे से गर्म होने दें और जब वो गर्म हो जाए तो उसमें 1/4 चम्मच थोड़ा सा नमक डाल के, तो 1/4 चम्मच नमक डाल के वो थोड़ा सा जैसे ही गर्म हो जाता है तो आपने 1 कप पानी डालना है, पर ऊपर से एकदम मत डालें, मिडल से मत डालें, साइडों से डालें, क्योंकि जैसे ही तवा गर्म होगा तो वो उछल के पानी आ सकता है। साइडों से धीरे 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 करके पानी डालें और फिर वो पानी जैसे बॉयल हुआ तो उसको आप अपने कप में पलट लें और सिप सिप करके उसको पिए। और ये मानोगे नहीं, ये बहुत ही इफ़ेक्टिव वो है। मैं तो खुद हैरान हो गई कि नमक का ऐसे करने से इतना फर्क पड़ता है। मैंने परसों रात को भी किया, कल रात को भी किया, तो आज रात को फिर करूँगी। गला वैसे मेरा चाहे वैसे है, पर खांसी मुझे रात भर नहीं आई, दिन को भी नहीं आती, कभी कभार आ जाती है, नहीं आती खांसी। तो ये आप ज़रूर आजमा कर देखें और कुछ भी नहीं करना, इसमें मिनटों का काम है और आराम बहुत ज़्यादा है।